अस्सलाम वालेकुम। मैं इनवाइटेड थी सबवे की ग्रैंड ओपनिंग पर, जो कि डीएचए में ओपन हुआ है। ग्रैंड ओपनिंग के साथ केक कटिंग सेरेमनी भी थी और साथ में बहुत ही अच्छा सेटअप था, जहां पर कवाली नाइट भी ऑर्गेनाइज की गई थी। कवाली नाइट का सेटअप बहुत ही शानदार सजा हुआ था। हमने यहाँ पर इनकी कवाली नाइट बहुत इंजॉय की। मैं अब आपको लेकर चलती हूँ सबवे पर। यहाँ इनका एम्बियंस विजिट किया, बहुत ही अच्छा था। मैंने ऑर्डर किया इनका चिकन टिक्का सैंडविच जो कि मैंने अपनी मर्जी से रेडी करवाया। अब हम बात करेंगे इनके टेस्ट की। सबवे और रेडी अपने टेस्ट की वजह से बहुत फेमस है। मैंने ये इवेंट बहुत इंजॉय किया। इधर जेमिंग सेशन भी था और साथ में बाइकर शो भी था। आप लोग भी सबवे की डीएचए ब्रांच में जरूर विजिट कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।